सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं और सर्दियाँ शुरू होते ही हमारी थाली में आने लगती हैं हरी सब्जियाँ, जैसे पालक, बथुआ, मेथी, सरसों और इसके साथ ही मूली। और इनके पराठे वो तो हमें इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, खाने को मन करता है और साथ में वो हेल्दी भी होते हैं। सर्दियों में इन चीज़ों का मन भी करता है खाने को, हैवी पराठे खाएँ, पूरी खाएँ। तो चलिए आज मैंने भी इसी तरह से बनाया है ये एक पराठा। देखिए जो कितना करारा है, कितना खस्ता, बिल्कुल मुँह में घुल भी जाता है और खाने में पेट भर जाता है, पर मन नहीं भरता, इतना अच्छा लगता है। और इसके साथ मैंने एक स्पेशल सब्जी भी बनाई है और ये सब्जी भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है, बिल्कुल यूनिक सी सब्जी है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आइए एक बार फिर से आपका मोस्ट वेलकम है बीकानेर की रसोई में। और चलिए आज बनाते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हेल्दी पालक दूध का पराठा। जी हाँ, आज हम दूध पालक का पराठा बनाएंगे जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है खाने में और साथ में हेल्दी भी है। तो देखिए इसके लिए मैंने पालक तोड़ लिया था, ये मेरे किचन गार्डन में ही था, थोड़ा सा ही था अभी, तो इसको तोड़ के लाई फ्रेश बिल्कुल। और इसमें जो थोड़ा बहुत ख़राब था उसको मैंने निकाल दिया और इसकी जो थोड़ी मोटी हुई डंडियाँ थी ना, मोटी मोटी सी, वो भी निकाल दी, क्योंकि उसमें फिर ना तिनके तिनके आते रहते हैं। और इसके बाद इसको काट के मिक्सी जार में डाल लेते हैं। मुझे थोड़ा सा ही बनाना था इसलिए मेरा थोड़े से पालक में काम चल गया। और फिर इसको मैंने डाल लिया है मिक्सी जार में काट के। ये हमने डाल लिया सारा। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च। हरी मिर्च से हमारा जो नाश्ता है, हम जो पराठे बना रहे हैं आज, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं चटपटे से। और इसके साथ ही इसमें डाल लेती हूँ मैं थोड़े से लहसुन और यहाँ पे थोड़ा सा अदरक भी डाल सकते हैं। और अब इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए जब हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला पानी वगैरह, तो ये बिल्कुल दरदरा सा बनता है। तो मेरे को ये थोड़ा फाइन बनाना है, तो मैं यहाँ पे इसमें डाल लूँगी दूध, क्योंकि अगर मैं इसमें पानी डालूँगी तो फिर मेरे आटे में दूध नहीं जाएगा, वो इसी पेस्ट में पूरा तैयार हो जाएगा। तो इसलिए मैंने इसमें पेस्ट बनाने के लिए दूध का इस्तेमाल किया। तो यहाँ दूध डालने के बाद इसको मैंने अच्छे से किया मिक्स मिक्सी जार में। तो देखो कितना बढ़िया इसका पेस्ट तैयार हो गया। अब हम ले लेते हैं 2 कटोरी आटा, अपने हिसाब से लेना हो तो जितना भी चाहिए। तो 2 कटोरी आटा लिया, इसमें मैंने डाली अजवाइन 1 चम्मच और इसके साथ ही इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा नमक। और आज जो मैं पराठे बना रही हूँ इसको आप सुबह नाश्ते में ले सकते हैं और चाहे तो दोपहर को लंच में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, डिनर में भी खा सकते हैं। ये तो जब चाहें आप, जैसे भी मन करे आप इसको खा सकते हैं। बस ये है कि सुबह अगर हम नाश्ते में खा रहे हैं तो हमें किसी सब्जी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम सिंपल चाय या दही के साथ खा लेते हैं। और वैसे हम सब्जी अगर लंच में या डिनर में ले रहे हैं तो हमें सब्जी की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे इसको हमने नमक डाल के मिक्स कर लिया। अब इसमें डाल लेते हैं 2 चम्मच घी। मैंने ये बड़ा चम्मच लिया है तो मैंने 1 चम्मच डाला और घी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे हमारे जो पराठे बनेंगे ना बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनते हैं और इतने टेस्टी लगते हैं। सिर्फ 1 चम्मच घी का इस्तेमाल करो तो भी आपके पराठों का टेस्ट ही अलग हो जाता है। अब इस आटे में हमने ये पालक का पेस्ट डाल लिया सारा और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये देखिए। लेकिन अभी इसमें ये कम है, तो जो मिक्सी जार है ना, इसमें थोड़ा सा दूध डालूंगी और इसको मिक्स कर लूँगी। तो जितना इसमें पेस्ट लगा हुआ है सारा का सारा हमारा दूध के साथ बाहर आ जाएगा। और अब हम इसको फिर से मिक्स कर लेते हैं। 2 कटोरी आटा था मेरा, तो इसको गूँथने के लिए 1 कटोरी दूध तो मेरा लग गया पूरा। और इतने दूध के साथ ये तैयार हो जाता है। बस हाँ ये है, हम थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और इसको गूँथते जाएंगे इस तरह से, क्योंकि अगर ज़्यादा पतला हो गया वो भी अच्छा नहीं रहेगा और हमें ये टाइट भी नहीं रखना, हमें इसको थोड़ा सॉफ्ट ही बनाना है। तो इस तरह से मैंने इसको गूँथ लिया है और ये हमारा तैयार हो गया है, देखिए। अब इसको कुछ देर के लिए रख देते हैं रेस्ट पे। मैंने आज ये पराठे बनाए हैं दोपहर के टाइम, तो दोपहर को तो फिर सब्जी की भी ज़रूरत है कुछ, तो आज मैंने सोचा कुछ नई सी सब्जी इसके साथ ट्राई करते हैं। तो मैं गई अपने किचन गार्डन में और वहाँ से लेके आई एक पपीता। तो मैंने आज पपीते की सब्ज़ी बनाने की सोची और देखिए ये मैं पपीता लेके आई। ऊपर से जब मैंने तोड़ा तो ये कच्चा लग रहा था बिल्कुल, पर जब मैंने इसको तोड़ा,
काटा तो देखिए ऊपर से ये थोड़ा येलो होने लगा था, इसका मतलब ये पकने के लिए तैयार होने लगा था। लेकिन मुझे नीचे से दिखाई नहीं दे रहा था, बिल्कुल कच्चा लग रहा था, तो मैंने छोटा सा देख के तोड़ा था। मुझे थोड़ा सा ही छोटा सा ही तोड़ना था, थोड़ी सी सब्ज़ी बनानी थी सिर्फ 2 आदमियों के लिए। तो फिर मैंने अब ये तोड़ लिया है, तो मैंने सोचा चलो इसी की सब्ज़ी बनाती हूँ। वैसे ये बिल्कुल टाइट है, लेकिन ये थोड़ा सा येलो हो रखा है, ऐसे बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं है। तो फिर अब जैसा भी बनेगी, मैं तो इसको तोड़ लाई थी तो मुझे इसको बनाना ही था। तो मैंने इसको ले लिया और इसको अच्छे से छील के अंदर का जो वाइट हिस्सा होता है ना, वो भी बिल्कुल साफ़ कर देना है, वरना उसकी वजह से सब्ज़ी में कड़वाहट आ जाएगी। तो यहाँ पे ध्यान रखना है पपीते की सब्ज़ी बनाते हुए कि इसकी सफाई अंदर से भी अच्छे से करें। अब इसको मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया। अब इसको हम ना उबालेंगे। तो यहाँ मैंने पानी गरम कर लिया कढ़ाई में और इसमें डाल दिए अपने सारे पपीते और इसको हम उबलने देंगे। अब ये थोड़े से येलो थे, थोड़ा-सा मुझे लग रहा था पकने की तरफ जाएँगे, तो इसलिए मैंने सोचा ये कढ़ाई में जल्दी पक जाएगा। लेकिन अगर इस तरह टाइट है ना आपका, तो आप इसे प्रेशर कुकर में डाल के उबाल लो, सिर्फ़ 1 सीटी में ये उबल जाएगा और जल्दी तैयार हो जाएगा। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में उबाला है, उबालने के बाद हमने इसको निकाल दिया। अब हम लेते हैं उसी कढ़ाई में तेल, इसमें मैंने डाला जीरा और जीरे के साथ ही इसमें डाल दिए कटे हुए प्याज। आज मैंने जो सब्ज़ी बनाई, हालाँकि लग रहा था ना, आपको भी लग रहा होगा कि पका हुआ है, पर ये पका हुआ नहीं था और इसकी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वाद बनी। फिर इसमें डाल दिए मैंने लहसुन और थोड़ा-सा अदरक और फिर इसको अच्छे से कलर चेंज होने तक पकाया। फिर इसमें हल्दी, नमक, मिर्च, बेसिक मसाले जो हम सब सब्जियों में डालते हैं वही डाले हैं। कुछ अलग तरह से नहीं किया, सिंपल तरीके से बनाई है। फिर हींग डाल दी थोड़ी-सी। हींग डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा आता है, फ्लेवर अच्छा आता है, जो खुशबू आती है। फिर इसमें डाल दिए कटे टमाटर और हरी मिर्च और अब हम इसको टमाटर को अच्छे से सॉफ़्ट करेंगे। थोड़ा-सा नमक डाल देंगे, नमक के साथ ही ये जल्दी से सॉफ़्ट हो जाते हैं और इसको अच्छे से पकाएँगे तेल छोड़ने तक। इसके बाद इसमें डाल देंगे ये पके हुए पपीते जो हमने पका लिया था, यानी उबाल लिए थे, और इसको अब हम 1 से 2 मिनट पकने देंगे, क्योंकि वैसे तो हमारे अच्छे से पके हुए हैं पपीते। अब इसमें थोड़ा-सा मसाले का फ्लेवर चला जाएगा और थोड़ा हमारी सब्ज़ी तेल छोड़ देगी, तो इतना हमें इसे पकाना है। तो 1 या 2 मिनट लगती हैं, ज़्यादा नहीं लगेगी। फिर इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी और साथ में हरा धनिया और ये लीजिए आपकी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और इंस्टेंट सी रेसिपी तैयार हो गई है। वैसे आप चाहें तो इस सब्ज़ी को बिल्कुल ऐसे ही प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं बिना उबाले। तो ये हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पपीते की सब्ज़ी तैयार हो गई थी। पहचान भी नहीं पाए थे इसको खाने वाले कि ये पपीते की बनाई है, इतनी टेस्टी लग रही थी। और अब तो मैं डेली बनाने वाली हूँ कई बार, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी लगी। तो ये हम रख देते हैं साइड में और अब ले लेते हैं अपना आटा, देखते हैं कैसा हुआ है। देखिए बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब चलते हैं बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने गैस जला दी, साथ में ले लिया है घी और आटा लगाने के लिए पलोथन, और अब हम इसको फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए सबसे पहले हम लेके आटा इसकी बड़ी सी रोटी बना लेंगे। अब ये बड़ी सी रोटी बन गई है तो इस पे लगाएंगे घी और पूरे पे घी अच्छे से फैला देंगे और इसके बाद इस पे लगा लेंगे थोड़ा सा सूखा आटा, ड्राई आटा इस पे छिड़क लेंगे। तो ये हमारा एक जो लेयर है ना, वो ज़्यादा अच्छे से खुल के आ जाती हैं अगर हम इस तरह से आटा लगाते हैं या फिर आटे वाला पेस्ट लगाते हैं। अब हम इसको कर लेते हैं ऐसे करके रोल। तो आज मैं 2-3 तरह के पराठे आपके साथ शेयर करूँगी, बना के दिखाऊँगी। तो वो दोनों तीनों लच्छेदार पराठे बनेंगे, खूब लेयर वाले। इसके बाद हम इसको बीच में से बिल्कुल कट कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, आप इसको खूब बड़ी रोटी बना सकते हैं इसकी। अगर प्लेटफार्म पे बनाते हैं तो बहुत बड़ी बन जाएगी ना, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। अब इसको हम इस तरह से चिपका देंगे और फिर इसको ऐसे करके गोल कर लेंगे। ये देखिए, अब इसमें दिख रहा है ना ऊपर कितनी सारी लेयर सी दिख रही हैं एक साथ। ये बहुत ही ज़्यादा पूरी एक-एक लाइन से खिल के आ जाती है और बहुत अच्छा लगता है आपका ये लच्छा पराठा इस तरीके का। तो यहाँ पे ये एक देखिए आप कितना बढ़िया बना है। ये हमने एक लच्छा पराठा तैयार किया है। यहाँ पे देखने में आपको यहीं से दिख जाएंगी, आपको पूरी लेयर आई हुई है। और अब इसको सेक लेते हैं। तो वो मीडियम आंच पे ही सेकना, इससे इसकी सिकाई अच्छी होती है और इसका कलर भी ऊपर का अच्छा आता है। तो अब हम दूसरा भी बना लेते हैं। जब तक वो सिकता है हमारा दूसरा तैयार हो जाएगा। तो इस पे भी लगा लेंगे घी।
इस तरीके से पूरा, और इसके ऊपर फिर से थोड़ा सा आटा छिड़क देंगे, या फिर आटे वाला जो हम पेस्ट बनाते हैं ना वो बना सकते हो पहले ही। अब हम इसको इस तरह से कट करेंगे। अब आप इसमें जितने कट लगाएंगे आपके लच्छे उतने ही ज़्यादा तैयार होंगे। तो यहाँ मैंने इसमें बहुत सारे कट लगा लिए, जो भी मुझे जगह मिली मैंने इसमें कट लगा दिया। अब हम इनको कर लेंगे फोल्ड। तो एक एक उठाते जाएंगे और ऐसे करके फोल्ड करते जाएंगे। और इसमें इसका कुछ नहीं है कि आपको कौन सा पहले लगाना है कौन सा बाद में, जो आपकी इच्छा हो आप उनको दबा लगाते जाएं ऊपर एक दूसरे के। तो इस तरह से एक दूसरे के ऊपर रखते जाएंगे, क्योंकि ये तो आपकी लेयर बनती जा रही है ना नाश्ते में। तो इस तरह से हमें इसको कवर कर देना है, और ये हमारे पास एक गोला तैयार हो जाता है। ये देखिए। अब हमें इसको क्या करना है, पहले हम इस पराठे को सेक लेते हैं थोड़ा सा घी लगा के, और अच्छे से घी पिलाओ, क्योंकि घी खाने से तो ताकत ही आती है, और घी वैसे भी सेहत के लिए अच्छा होता है। तो यहाँ पे इसको मैंने अच्छे से सेक लिया घी लगा के, और जितना हम इसको मीडियम आंच पे सेकेंगे उतना ही हमारा पराठा करारा और खस्ता बनेगा। तो यहाँ इसको सेक लिया। अब हम इस देखो यहाँ पे कितनी सारी लेयर आपको खुलती हुई दिखाई दे रही हैं, सारी लेयर एक एक दिखाई देती है, और बहुत ही बढ़िया सा ये तैयार हो जाता है। तो चलिए, ये हमारा सीख चुका है। इसको खूब अच्छे से हमने घी पिला दिया है, और अब हम इसको उतार लेते हैं और अपना दूसरा पराठा तैयार कर लेते हैं। अब ये हमने इतना बना लिया था। अब हमें क्या करना है, ये जो ऊपर इस तरह है ना, इसको हम थोड़ा थोड़ा पकड़ते हुए साइड में करेंगे और पीछे ले जाएंगे, और पीछे इसको इस तरह से हल्के हाथों से हम पैक कर देंगे ऐसे। तो इससे क्या है, ये गोल बन जाएगा बिल्कुल। बस इस तरह हमें बनाना है इसको, और हमारी लेयर भी सारी की सारी सिक्योर हो जाएंगी ऐसे करने से। और अब हम इसको बेल लेंगे हल्के हाथों से। तो यहाँ पे ये बना चुके हैं हम, देखिए। अब हम इसको सेक लेते हैं, और इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी बढ़िया से हमारा तैयार होता है। और इस पराठे में तो आपको दिखाई दे रही हैं सारी लाइनें, एक एक दिखाई दे रही हैं, ये देखो। और इसको आप अगर हाथ से दबाएंगे ना तो सारी ऐसे खिल के आएंगी। अभी मैं दिखाऊंगी आपको लास्ट में। और यहाँ पे अब हम इसमें भी घी लगा के इसको सेक लेते हैं। अगर आपने ये पराठे घर पे बना लिए ना, तो उसके बाद आप जो बाहर जाके खाते हैं ना, कोई भी पराठा नान या बाहर का नाश्ता करते हैं, सब भूल जाओगे। घर पे ये इतना अच्छा और इंस्टेंट तैयार हो जाता है। आप इसे तुरंत बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ भी डाल के बनाओ, कैसा भी बनाओ, लेकिन इस तरीके से बना के देखो, बहुत ही बढ़िया बनता है। ये देखो, इसमें भी आप देखिए कितना अच्छा बना ये। और अब इसको फिर थोड़ा बहुत अगर लगता है ना कि घी कम है, लगाओ। जितना लगाना है, जैसे आपको सेकना है, आपको कम घी का खाना है कम घी लगाओ, अच्छे से घी पिलाना है तो घी अच्छे से पिलाओ, और ज़्यादा खस्ता बनाओ। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने ये सेक लिया है चारों तरफ से, ये देखो। तो बस अब हम इसको उतार लेते हैं। तो ये हमारा एक प्लेट तैयार हो गई है, और अब मैं आपको दिखाती हूँ इसको कितना सॉफ्ट है, कितना बढ़िया हमारा नाश्ता बना है। चलिए जी, लगा लेते हैं प्लेट। अब देखो आप, अभी तो गरम गरम है, पर मैं आपको इसको दिखाऊं। ये देखो आप, कितने अच्छे से ये सारी लेयर खुलती हैं, बहुत ही मज़ेदार बनता है। ये देखो आप, है ना, बिल्कुल आपका चूर चूर नान। और अब मैं इसको दूसरे को भी आपको दिखा दूं। ये देखो आप, ये देखिए कैसा लग रहा है आपको, अच्छा लगा ना, कितना बढ़िया टेस्टी सा, देख के मुंह में पानी आने वाला। तो ये हमारा तैयार हो गया है, नाश्ता कह लें, लंच कह लें। और इसके साथ लंच में लें ये वाली सब्ज़ी पपीते की, ये भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो इसको खा के तो मज़ा आ गया, बिल्कुल ऐसा फुल हो गया पेट कि लग रहा था रोज़ यही नाश्ता खाने को मिले, या लंच यही लंच हो। तो ये मैंने बना लिया था। और चलिए मैं आपको एक और दिखा देती हूँ कि आप चाहें ना तो उस तरीके से भी बना सकते हैं। ये तो बहुत ही सुपर टेस्टी वाले दो हमारे पराठे तैयार हो गए हैं। मैंने कई तरह के बनाए थे, तो दो तो ये आपके साथ शेयर किए हैं, एक और दिखा देती हूँ। वो तो मैंने बिल्कुल सिंपल सा बनाया है, लेकिन जो वो दूध और पालक का बनाया ना, उसकी वजह से वो इतना खस्ता बनाया, सिंपल बनाया ना, तो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था। तो यहाँ पे तो मैंने बिल्कुल सिंपल बनाया था, चकोर जो रेक्टेंगल या स्क्वायर में बनाते हैं, सिंपल बनाया, वो भी इतना अच्छा खस्ता बना था। तो वो था कि हमने आटा जो दूध के साथ गूँथा था,
1 चम्मच हमने जो घी डाला था उसकी वजह से ये अगर आप बिल्कुल सिंपल भी बनाते हैं ना तो भी बहुत ही बढ़िया खस्ता आपका पराठा तैयार होता है। तो चलिए जी, आप लोग ज़रूर इस तरह से बना के एंजॉय करें, अपना संडे एंजॉय करें, या फिर जब मन चाहे आप बनाएं। कोई मेहमान आया हो तब भी आप इस तरह से बनाएं, तो आपकी तारीफ़ें तो होने ही वाली हैं जब आप उनको इतना अच्छा पराठा खिलाएंगे बना के। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, ये रेसिपी पसंद आई हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर भी ज़रूर कर देना। तो अगर आपके घर में कोई पालक ना खाता हो तो आप पालक के पराठे बना के उन्हें दें, वो आपसे फिर रोज़ पालक के पराठे मांगने लगेंगे। उनको ये इतने टेस्टी भी लगेंगे और साथ में ये हेल्दी भी होंगे। तो चलिए, आपने एक हेल्दी पराठा तो देख लिया, अब हम एक और हेल्दी सा पराठा बना लेते हैं जो बच्चे हों या बड़े हों सबको पसंद आएगा। और अगर आपके घर में होटल में जाके खाने के शौकीन हैं तो आप ये वाला नाश्ता उन्हें बना के देना। फिर देखिए, होटल में जाना तो बिल्कुल भूल जाएंगे, क्योंकि ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और आसान भी है। तो इसके लिए यहाँ मैंने 2 कटोरी आटा लिया है, इसमें डाला है नमक। बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएंगे और इतना सुपर टेस्टी बनेगा कि आपने अगर एक बार बनाया ना तो बार बार आपका बनाने को मन करेगा। तो यहाँ मैंने आटा लिया है, इसमें नमक डाला है और बस पानी से हमें इसे गूँथ लेना है। और इसको बिल्कुल टाइट नहीं गूँथना और बिल्कुल ढीला नहीं गूँथना, मीडियम साइज़ का, यानी जो नॉर्मल हम आटा लगाते हैं ना रोटी वगैरह बनाने के लिए, बिल्कुल ऐसा आटा लगाना है आपको। टाइट भी नहीं रखना, सॉफ्ट भी नहीं रखना, क्योंकि आज हम इसमें ज़्यादा फीलिंग वगैरह नहीं करेंगे। आज तो हम इसको सुपर टेस्टी ही बनाएंगे बिना ज़्यादा फीलिंग के। तो चलिए, ये देखिए मेरा आटा बिल्कुल नॉर्मल तैयार हो गया। अब इस पर थोड़ा सा घी लगा देते हैं, घी या तेल जो भी आपको लगाना हो। मैंने इस पर थोड़ा सा घी लगा के थोड़ा इसको चारों तरफ से लपेट दिया ताकि आटा सॉफ्ट बना रहे और इसके ऊपर वो जो परत सी आ जाती है ना एक, वो ना आए। तो अब इसको ऐसे करके और हम रख देते हैं कुछ देर रेस्ट करने के लिए। तो 5-7 मिनट, इतना रेस्ट बहुत है इसको। इससे क्या है, आटा अच्छे से तैयार हो जाता है। और अब ये मैंने लहसुन भी धो लिया था और साथ में धनिया भी, तो इसको हम थोड़ा फाइन चॉप कर लेते हैं। ये देखिए, ऐसे जो ग्रीन लहसुन होता है ना, बहुत अच्छी खुशबू देता है। और आज तो मैं बनाने ही स्पेशल लगी हूँ लहसुन वाली रेसिपी। तो आज की ये जो पराठे बनेंगे, ये लहसुनिया पराठे हम बनाएंगे, जो इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं कि जो लहसुन खाता है ना वो तो बल्ले बल्ले करेगा इसको खाने के बाद। क्योंकि मैंने करी थी, मुझे पता है कि ये कितने ज़्यादा टेस्टी लगे थे, तो इसलिए मैं आपको इतने उससे बता रही हूँ। तो यहाँ देखिए, मैंने धनिया भी काट लिया है और ये घर का उगा हुआ धनिया है ना, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। ओ, ये सब कर लिया है मैंने साफ़, काट कूट के तैयार। तो चलिए, ये लेके चलते हैं। अब अगला काम कर लेते हैं। अगला काम है ये लहसुन। ये मैंने छील लिया था और इसको ना दरदरा कूट लिया है। आप चाहें इसको मिक्सी जार में थोड़ा सा प्लस मोड पे कर सकते हैं, या फिर कुंडी सोटा होता है ना उसमें कर लेना। और मैंने ये करके अब इसमें डाल लिया है घी। घी इसमें थोड़ा सा 3-4 चम्मच डालना है, थोड़ा एक पेस्ट सा बनाना है हमें इसका। तो यहाँ देखो आप, घी डाल के इसका पेस्ट तैयार हो गया है। और अभी सर्दियाँ हैं ना तो घी जम जाता है, इतनी देर हम नाश्ता बनाएंगे ये भी जम जाता है, तो इसको हम गैस पे रख के गर्म भी कर सकते हैं। तो अब देखिए, शुरू कर देते हैं बनाना। यहाँ पे मैंने ले लिया है आटे की एक लोई और इसको हम रोटी बना लेंगे बड़ी सारी। ज़्यादा पतली सी मत बनाना, मतलब थोड़ा सा जो नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा आटा लेना। और अब इसको पूरे जो हमारा चकला है इस पर पूरा बेल लिया, जितना बड़ा बना सकते हैं। अब इस पर ये जो हमने लहसुन का पेस्ट तैयार किया था इसको फैला देंगे पूरे, इस पर अच्छे से फैला देंगे इसको, जितना हमने रोटी बनाई है ना। और इसका जो बनने के बाद खुशबू आ रही थी और इसका जो महक उठ रही थी ना, इतना अच्छा लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा। लेकिन हाँ, जो लहसुन नहीं खाते उनको तो ये अच्छा नहीं लगेगा, तो वो इसको बना सकते हैं बिना लहसुन के। वो फिर उनको तो बिना लहसुन के अच्छा लगेगा। अब हम जैसे लोग जो लहसुन वाला खाते हैं उसको तो ये इसके सामने और सारे वो फीके लगते हैं। तो अब देखिए, मैंने लहसुन को अच्छे से फैला दिया था। अब इसके ऊपर मैंने डाल दिया ये जो धनिया और लहसुन काटा था ना वो हरा, ये डाल दिया है। और इसके ऊपर हल्का हल्का सा आटा बुरक दिया है। इससे क्या है, हमारी लेयर बहुत अच्छे से निकल के आती हैं।
और फिर हम इसको करेंगे फोल्ड। और देखिए इस तरह से फोल्ड करना है, जैसे बचपन में पंखे नहीं फोल्ड करते थे, पंखा बनाते थे कागज़ से, बिल्कुल इस तरह से इसको हमें फोल्ड करना है। ऐसे उठाएंगे और आगे से जाके फिर वापस पीछे को आके इसको फोल्ड कर देंगे। और आपने सब ने वो पंखे बनाए होंगे, फ़ैन बनाए होंगे जो स्कूलों में हम बना के खेलते रहते थे, हवा करते रहते थे। तो ये सेम उसी तरह बनाना है। और फिर इसको इस तरह से थोड़ा सा लंबा कर देंगे, क्योंकि बीच में थोड़ा मोटा हो जाता है ना, तो उसको थोड़ा सा फैला देंगे। और इस तरफ फिर से हम लगा देंगे अपना ये पेस्ट। और अब हम इसको करेंगे फोल्ड। थोड़ा सा आटा भी लगा दिया है। आटा लगाने से क्या आपकी लेयर अच्छे से निकलती हैं, चिपकती नहीं है ज़्यादा। और अब हमने ये तैयार करा, देखिए अभी भी देख के अच्छा लग रहा है ना कि हाँ इसमें लेयर आ गई हैं। और अब आटा लगाते हुए इसको हल्के हल्के हाथों से बेल लेंगे। हल्के हाथों से बेलना ताकि लेयर एक दूसरे से ज़्यादा चिपके ना, और जब हम इसको सेकें तो वो अच्छे से खुल के आएँ। और ये मैंने इसी तरह से हल्के हाथों से बेल लिया। अब देखिए जब हम इसको बेलते हैं ना, तब भी हमें इसकी लेयर निकलती हुई दिखाई देने लगती हैं। तो यहाँ पे ये सब मैंने अच्छे से बेल लिया। देखो अब कितना बड़ा बनाया है। तो ज़्यादा पतला मत करना इसको, थोड़ा सा मोटा रहने देना। लेकिन हाँ, जितना आपने आटा लिया उस हिसाब से ये बड़ा बन जाता है। और अब ना तवे पे हल्का सा घी लगा लेते हैं, जिससे नीचे चिपकने का डर नहीं रहता। यानी नीचे जो कलर, अगर आप गर्म तवे पे डालते हैं तो थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है ना, तो एकदम से ऐसा नहीं होता। इसलिए थोड़ा सा घी लगा लो तो आपका परोठा नीचे से जलता सा नहीं है, वो अच्छा कलर आता है उस पर। और अब मैंने एक तरह से बनाया था, अभी मैं आपके साथ एक और तरीका दिखा रही हूँ। आप इसी तरह से बड़ी सी रोटी बनाओ, उसके ऊपर पेस्ट लगाओ। यानी आप इसको 2-3 तरह से इतना अच्छा वो बना सकते हैं तरीके से कि सारे तरीके, यानी आपको ये जो लच्छा परोठा हम बना रहे हैं इसका गार्लिक का, ये आप कई तरीके से बना सकते हैं। और मैं आपको सारे तरीके दिखा रही हूँ। तो अब देखिए इसको मैंने कर लिया सेम उसी तरह। अब इसको हम इस तरह से बेल देंगे, मतलब फोल्ड कर देंगे। और इसको करने के बाद इसको बीच में से काट लेंगे। यहाँ पे मैंने और थोड़ी सी बड़ी लोई ली थी, और अब इसकी कटिंग कर देते हैं इस तरीके से। ये कट गया है। अब देखिए आप इसमें से ना आप 2 पराठे भी बना सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो इस एक को ऐसे करके फोल्ड करें, और पहले घी लगा लेते हैं। इससे क्या है, छोटा सा पराठा आप बना सकते हैं, जैसे बच्चों को देने के लिए होता है ना, उनको छोटे छोटे अच्छे लगते हैं, या ज़्यादा नहीं खाते, छोड़ देते हैं, तो आप इस तरह से छोटा सा बना सकते हैं। तो एक इसमें से 2 पराठे तैयार हो जाएंगे आपके। ये देखो मैंने भी 2 बनाए हैं, छोटे छोटे, बहुत ही प्यारे लग रहे थे, वो बड़े वालों से भी अच्छे लग रहे थे। तो यहाँ पे इस तरीके से करके आप रोल करें, और बहुत अच्छी लेयर आएंगी इसमें भी। और एक ही लोई से आपने 2 नाश्ते तैयार कर लोगे, 2 पराठे बना लोगे। तो ये दोनों चलिए बेल लेते हैं, छोटे छोटे से हैं। अगर आपने इस तरह से पराठे बनाए ना घर में, इसके साथ सब्जी आप कोई भी बना सकते हैं जो आपको अच्छी लगती हो, जो आपकी फेवरेट हो, तो आप उसके बाद खुद ही कहेंगे कि होटलों में क्यों जाना है खाने के लिए। ये नाश्ता, ये खाना खाते वक्त, मैंने तो ये लंच में बनाया था, तो ये खाते वक्त ना ऐसा लग रहा था कि होटल में किस लिए जाते हैं खाने। ये इतना अच्छा बनता है घर पे, इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आप इसे घर पे आराम से बना भी सकते हैं, और बाज़ार में जाने से, होटल से लाने से भी बच सकते हैं। अब देखिए इसके ऊपर ना आप जैसे ये खिलने लगा है, आपको इसकी लेयर दिखाई दे रही है, तो इस पर थोड़ा थोड़ा घी लगाते जाओ। और जैसे जैसे आप थोड़ा थोड़ा घी लगाएंगे, इसकी लेयर और खुल के बाहर आएंगी, और ये सारी इतनी अच्छी लेयर निकलती हैं इसकी। तो इसी तरह से मैंने ये दोनों तरफ से घी लगाते हुए थोड़ा थोड़ा और ये सेक लिया। इसकी लेयर भी पूरी खिल गई थी, और बहुत ही अच्छा लगा था टेस्ट। खाने में तो खैर सुपर लगता ही है, और देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा था। बहुत ही अच्छे से इसकी लेयर दिखाई दे रही थी, और खिल भी रही थी पूरी। तो अब आपको भी ऐसे दिखाई दे रही होंगी। और देखिए इस पे जो ग्रीन वो डाला हुआ है हमने, धनिया और लहसुन, उसकी वजह से ऊपर से भी देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। और देखो मैंने आपको सारी लेयर खोल खोल के दिखा रही हूँ मैं आपको, कितने अच्छे से निकल रही हैं। और बस ये बन चुका है, तो इसको उतार लेते हैं, और अपने दूसरे पराठे भी इसी तरह से सेक लेंगे। तो ये हमने उतार लिया, और देखिए आप कितनी अच्छी लेयर आई हुई है इसमें, आपको भी पता लग रहा है कितना अच्छा खिला हुआ है ये। और ये हमने अपना डाल दिया इसमें छोटू पराठा। तो अब हम इसको सेक लेते हैं, और इसको आप बड़ा भी बना सकते हैं। तो जो 2 हमने छोटे छोटे बनाए हैं, वो पूरी लेयर को एक साथ जोड़ के पूरा एक बना सकते हैं बड़ा पराठा। तो आपको जैसे अच्छा लगे आप वैसे बना सकते हैं।
तो यहाँ पे मैं बस इसी तरह से अपना सारा नाश्ता या सारा लंच डिनर आप जो भी बना रहे हैं जिस टाइम भी अपना तैयार कर लेती हूँ। और इस पे भी अब हम घी लगाते हुए सेक लेंगे। अगर आपको मेरे ये पराठे की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर वीडियो अच्छी लगे, पसंद आए तो अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर भी ज़रूर करना, क्योंकि ये सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब से पराठे हैं और इनको कोई भी आराम से बना सकता है और किसी भी सब्ज़ी के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं जो आपकी फेवरेट हो। तो मैंने भी उस दिन जो पनीर की सब्ज़ी बनाई थी और उसके साथ ये लच्छे पराठे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी कॉम्बिनेशन था। और आप लोग भी इसी तरह जो भी आपकी फेवरेट सब्ज़ी हो इसके साथ बना सकते हैं, क्योंकि ये पराठा बनने वाला है लाजवाब और ये देखने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और खाने में भी सुपर टेस्टी। आप एक बार इसे बना के खा लेंगे ना तो आप खुद इसके दीवाने हो जाएंगे। और अगर आपके घर कोई मेहमान आया है तब तो आप इस नाश्ते को, इस पराठे को ज़रूर ट्राई करना। सब आपसे इसकी रेसिपी भी ज़रूर पूछने वाले हैं। तो ठीक है जी, आप लोग जल्दी से इस रेसिपी को ट्राई करें। हम लोग फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग। हर हर महादेव।